हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विकास शर्मा। शुरू करते हैं आज की डिफेंस न्यूज। सबसे पहली न्यूज है इंडियन एयरफोर्स को लेकर, जिनकी जो एक्सरसाइज थी वायु शक्ति वो कब खत्म हो चुकी है, जिसमें जो हमारी एयरफोर्स ने अपनी एयर पावर को तो शोकेस किया ही था, और ये जो एक्सरसाइज थी वो पूरे 2 घंटे तक चली थी, जिसे बकायदा लाइव भी दिखाया जा रहा था। अब इस 2 घंटे की एक्सरसाइज में एयरफोर्स ने अपनी पावर को तो डेमोन्स्ट्रेट किया ही था, लेकिन यहाँ एक ऐसा भी पॉइंट आ जाता है जब तेजस फाइटर जेट ने एक एयर टारगेट पर R-73 मिसाइल को फायर करा, लेकिन वो मिसाइल टारगेट को मिस कर देती है। वहीं जब रफाल ने एम के एयर मिसाइल को टारगेट पर फायर करा तो इस मिसाइल ने पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ टारगेट को हिट भी कर दिया। अब सवाल तो यहाँ ये उठ रहा है कि जो R-73 मिसाइल है उसका यूज होना भी चाहिए या फिर नहीं, या फिर इसके अलावा कोई और इंडिजीनियस मिसाइल या फिर विदेशी मिसाइल को देखा जाए। अब ये जो इवेंट था वो थोड़ा सा एम्बेरस तो था ही, क्योंकि जब तेजस ने R-73 मिसाइल को फायर किया तब मौसम भी सही था, टारगेट भी सामने था, लेकिन फिर भी मिसाइल टारगेट के बगल से निकल गई। अब ऐसा भी हो सकता है कि मिसाइल का फ्यूज ट्रिगर ही ना हुआ हो। अब असली वजह तो हमें पता नहीं चली है। अगर इसे लेकर कोई भी अपडेट आता है तो मैं आपको जरूर बता दूंगा नेक्स्ट वीडियो में। बाकी यार आपकी क्या राय है इसको लेकर, क्या हमें स्वदेशी मिसाइल का यूज करना चाहिए या फिर विदेशी मिसाइल का, क्योंकि R-73 भी एक रशियन मिसाइल थी। कमेंट में अपनी राय जरूर बताना। बात करें मिराज 2000 एयरक्राफ्ट की, तो 1 डेकेड पहले एयरफोर्स ने इस फाइटर जेट को अपग्रेड करने के लिए दिया था फ्रेंच कंपनी डसॉल्ट को, जिसमें $2.5 बिलियन की डील साइन हुई थी इन दोनों ही देशों के बीच में, जिसमें जो हमारी एयरफोर्स थी वो चाहती थी कि डसॉल्ट 51 मिराज को अपग्रेड कर दे, जिसके बाद इस फाइटर जेट के अंदर नया एवियोनिक्स, रडार, कम्युनिकेशन सिस्टम और भी बहुत सारे अपग्रेड होने थे। और इस प्रोजेक्ट का जो आखिरी डेट थी वो 2021 थी, लेकिन अब 2024 चल रहा है। हाँ, लेकिन अब शायद उम्मीद है कि इस साल के एंड तक एयरफोर्स को ये सारे एयरक्राफ्ट मिल जाएं। अब इस प्रोजेक्ट के लेट होने के भी काफी सारे रीजन थे, जैसे कि पहला तो टेक्निकल कॉम्प्लेक्सिटी। अब ये फाइटर जेट काफी ज्यादा ही पुराना है, तो उस टाइम की जो टेक्नोलॉजी थी और आज की जो टेक्नोलॉजी उसमें काफी ज्यादा चेंजेस आ चुके हैं। इन्हें फिक्स करना भी काफी ज्यादा टफ टास्क तो है ही। इसके बाद फैटल एक्सीडेंट जो कि 2019 में हुआ था एक अपग्रेडेड मिराज के साथ, और ये सब एक टेस्ट फ्लाइट के दौरान ही हुआ था। फिर इसकी जो सेफ्टी को लेकर काफी ज्यादा सवाल उठने लग गए थे, और इसके बाद इन्वेस्टिगेशन भी स्टार्ट हुई कि आखिर ऐसा क्यों हुआ। तीसरा कोविड-19 पेंडेमिक, जिसकी वजह से सप्लाई चेन ऑब्वियसली पूरी तरीके से बंद हो चुकी थी। और जो लास्ट था हमारा इंटीग्रेशन प्रोसेस, वो तो सबसे बड़ा इशू बना था इस प्रोजेक्ट को लेकर, क्योंकि जो इंडियन एयरफोर्स थी उसको एक स्पेसिफिक सिस्टम चाहिए था इस मिराज को लेकर, और उनकी डिमांड को भी फुलफिल करना ही था कंपनी को। अब इन सब चीजों के बाद शायद अब हमें फाइनली अपग्रेडेड मिराज मिल जाए। अगली न्यूज है वेस्टर्न मीडिया को लेकर, जिनके जो मन में भारत के लिए हमेशा ही नफरत रहती है और वो बेकदर तरीके से भरी हुई है इनके मन में। अभी कुछ दिनों पहले जो हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं वो जर्मनी में थे, जहां म्यूनिक सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस चल रही थी। यही एक पैनल डिस्कशन में हमारे विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर और अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन दोनों मौजूद थे। वहीं इस जर्नलिस्ट ने डॉक्टर एस जयशंकर से एक वही घिसा-पिटा क्वेश्चन पूछ लिया फिर से, जिसका आंसर जयशंकर जी कई बार दे चुके हैं। अब इस जर्नलिस्ट ने डॉक्टर एस जयशंकर से पूछा कि भारत अभी भी रशियन ऑयल क्यों खरीद रहा है, और क्या इस तेल की खरीदी से अमेरिका और जो इंडिया के रिलेशन है उन पर कोई भी असर नहीं पड़ा, और क्या आपका जो मन करेगा आप वही करोगे। खास बात तो यहाँ पे ये थी कि ये क्वेश्चन जानबूझकर अमेरिकन फॉरेन मिनिस्टर के आगे पूछा गया था, ताकि दोनों विदेशों के बीच में कुछ खटास पैदा हो जाए। लेकिन जो हमारे विदेश मंत्री है, और उन्होंने इस पे काफी अच्छा रिप्लाई दिया, हम कहीं से भी तेल खरीदें, आपको क्या दिक्कत है, कि हम लोग इतने स्मार्ट है कि हम कहीं से भी तेल खरीद पा रहे हैं, हमारे पास कई सारे ऑप्शन है। और बात करें अमेरिका की तो उन्हें इससे क्या ही दिक्कत पड़ने वाली है। और मैं अगर अपना ओपिनियन दूं तो यार मेरे ख्याल से तो ये बिल्कुल सही है कि इंडिया का जहां मन करेगा वो वहां से तेल खरीदेगा, ताकि हम अपने लोगों को सस्ता तेल प्रोवाइड करवा सकें। बाकी यार आप लोगों की क्या राय है कमेंट में मुझे जरूर बताना। बाकी अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यार जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, ताकि हम आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहें। अगली न्यूज है चाइना को लेकर, जिन्होंने एक ऐसा डिवाइस बनाया है जिसकी वजह से जो इनका स्टेल्थ फाइटर जेट है वो रडार में पूरी तरीके से गायब हो जाएगा। अब इस डिवाइस का नाम प्लाज्मा स्टेल्थ डिवाइस रखा गया है, और अगर इस डिवाइस की स्पेक्स बताऊं तो ये समझो कि ये जो डिवाइस है वो कुछ डिफरेंट तरीके से काम करता है। जैसे कि ये जो डिवाइस है वो पूरे एयरक्राफ्ट को नहीं बल्कि उसके कुछ खास मशीनों को छिपा देगा, जैसे कॉकपिट वगैरह हो गया या फिर फैन वगैरह हो गए, उसके जो पंखे होते हैं, जिससे जो रडार सिस्टम है वो समझ ही नहीं पाएगा कि आखिर ये कौन सा एयरक्राफ्ट है। इससे पहले जो मिलिट्री स्टेल्थ टेक्नोलॉजी को यूज करती थी उसमें खास तरह के रडार एब्जॉर्बेंट कोटिंग थी और जियोमेट्रिक डिजाइन थी, और इन दोनों के कॉम्बिनेशन से जो रडार था वो इन एयरक्राफ्ट को नहीं पकड़ पाता था। लेकिन अब चाइना ने अलग ही टेक्नोलॉजी का आविष्कार कर दिया है। बाकी तो अब ये किस तरीके से इसे यूज करेंगे वो तो हमें पता ही है, दूसरे देशों को बुली करने में। बात करें टाटा की, तो ये इंडियन आर्मी के लिए एक खास तरह की सैटेलाइट को बनाने में लगे हुए हैं, जिससे मिलिट्री काफी ज्यादा ही टॉप सीक्रेट जो इन्फॉर्मेशन है वो निकाल सकेगी, क्योंकि इसमें 0.5 मीटर की स्पेशल रेजोल्यूशन होगा, जो कि मिलिट्री के लिए काफी ज्यादा फायदेमंद होगा। अब टाटा की एक कंपनी है TASL, वो इसे लैटिन अमेरिका बेस्ड कंपनी सैटेलॉजिक के साथ मिलकर बनाएगी, जिसके बाद एलोन मस्क की कंपनी स्पेसवैक इसे अंतरिक्ष में लॉन्च करेगी। अब इंडिया बेसिकली अमेरिकन कंपनीज पर अपने
अपने डिपेंडेंस कम करना चाहता है, क्योंकि अब अमेरिका का कुछ भरोसा तो है नहीं कि ये इंडिया का दोस्त है या फिर दुश्मन। बाकी यार तुम अपनी राय बताना कि क्या ये इंडिया का दोस्त है अमेरिका या फिर दुश्मन, मैं आपकी राय जरूर जानना चाहूंगा। बाकी तो यार वीडियो यहीं तक थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।